तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, यानी कि साउंड नहीं आ रहा, तो अगर आप कुछ भी वीडियो वगैरह प्ले करते हो या फिर आपके फ़ोन में किसी का कॉल आता है, तो फिर आपके फ़ोन में जो आवाज़ है वो नहीं आ रहा, तो फिर आप कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक करोगे, वही मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपके भी मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा, अगर किसी का भी कॉल आता है या फिर कुछ भी आप वीडियो वगैरह प्ले करते हो, तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है जिससे कि आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। देखो, आज की इस वीडियो में मैं आपको 3 ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन्हें करने के बाद डेफिनेटली ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो हमारी जो सबसे पहली सेटिंग है वो क्या है, देखो उसके लिए आप क्या करना है, सबसे पहले तो आपके फ़ोन की सेटिंग्स के ऐप को ओपन करना है। जैसे आप सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो अभी आपको यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग्स दिखाई दे रही होगी। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन ढूंढना है जिसका नेम होगा यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन। तो ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का ऑप्शन होगा। आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे साउंड एंड वाइब्रेशन पे, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पर आप देखो 3 टाइप के आवाज़ होता है। तो आपको सबसे पहले तो ये 3 टाइप के वॉल्यूम है ना, इन सभी का वॉल्यूम फुल कर देना है। ये आप देख सकते हो। अब जैसे आप इन तीनों के वॉल्यूम फुल कर दोगे तो अभी आप देख सकते हो कि हमारी जो फर्स्ट सेटिंग है वो हो चुकी है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ हमारी सेकंड सेटिंग, जिससे कि ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो जो सेकंड सेटिंग है वो क्या है, उसके लिए आपको सबसे पहले तो आपके फ़ोन की सेटिंग्स के आपको अगेन ओपन कर देना होगा। अब आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन ढूंढ करके इस पर क्लिक करना है। इस बार आपको क्या करना है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा डू नॉट डिस्टर्ब का, DND ऐसा लिखा होगा। या फिर आप क्या कर सकते हो, आपके फ़ोन में सेटिंग में जाकर के सर्च कर सकते हो DND, तो फिर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अब आपको देखना है कि अगर ये ऑप्शन ऑन होगा तो फिर आपको इस वाले ऑप्शन को ऑफ कर देना है। इससे आपका जो साउंड है वो ठीक हो जाएगा। और अब आपको क्या करना है, अगेन एक बार ऊपर से भी आकर के देख लेना है कि यहाँ पर आपका जो है ना, ये वाला जो साउंड है ये म्यूट नहीं होना चाहिए। ये वाला जो है ना, यहाँ पर आपको म्यूट होगा तो म्यूट को हटा देना है, तो हमारा जो साउंड है वो फुल हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ हमारी तीसरी सेटिंग क्या है। इसके लिए आपको आपका जो फ़ोन है वो एक बार पावर ऑफ कर देना होगा या फिर रिबूट कर देना होगा। इससे क्या होगा कि आपका फ़ोन ऑन ऑफ हो जाएगा और इससे अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी साउंड से रिलेटेड तो वो ठीक हो जाएगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ इस तरीके से आपका जो मोबाइल है ये यहाँ पर पावर ऑफ कर देना है। तो आपको यहाँ पर रिबूट कर देना है, फिर रीस्टार्ट कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपका जो फ़ोन है वो ऑटोमेटिकली ऑफ होकर के ऑन हो जाएगा और इससे साउंड से रिलेटेड जो भी दिक्कत होगी वो ठीक हो जाएगी। और ये सब कुछ करने के बाद अगर आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं होता तो फिर आपको क्या करना है, तो फिर आपको आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को ओपन करना है। अब आपको यहाँ पर सर्च कर देना है रीसेट, या फिर आपको सर्च कर देना है फैक्ट्री रीसेट। जैसे आप सर्च करोगे तो आपको ये वाला ऑप्शन दिखाई देगा फैक्ट्री रीसेट का, आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपको इरेज ऑल डेटा पे क्लिक कर देना है। लेकिन इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में जितना भी डेटा होगा वो सारा का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, अगर ये तीनों सेटिंग काम नहीं करती तो फिर आपको यहाँ पर रीसेट करना है या फिर नहीं करना है। ओके, तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक यू सो मच।